ये खूबसूरत पौधा है, पहचान रहे हैं आप? अगर मैं आपको ये दिखाऊं तो आप पहचाना? जी हाँ, ये वैजयंती का खूबसूरत पौधा है जिसका एसोसिएशन श्री कृष्ण से है। श्री कृष्ण वैजयंती के जो बीड्स होते हैं उनकी माला धारण करते हैं और आयुर्वेदा में भी इसका बहुत महत्व है। तो मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मेरे बगीचे में ये लगा हुआ है और इसमें खूब अच्छे ये देखिए बीड्स बनके तैयार हो रहे हैं। जितनी भी नई शाखाएं थी सब में खूबसूरत बीज तैयार हो रहे हैं। आयुर्वेदा में भी इसका